Assalamu alaikum dear students, class 10 students, first of all let me tell you, till now Krishna ma'am was taking your chemistry. Now I'm going to start with the further topics, but before we go for starting with the further topics, I will recapitulate the topics which ma'am already covered. Okay, so ma'am has started with the chapter, lesson number 3, metals and non-metals. Dear student, in that first of all you have seen with the physical properties. So what are the physical properties of the metals? We know that metals are lustrous, metals are sonorous, metals have ductility, metals have malleability, metals are good conductor of heat and electricity. So in that we have also seen the exceptions over there in the properties of the metals and non-metals. Dear students, metals or non-metals are class 8 se padhte aa rahe hain, so it is not the new topic for you. You have already covered this topic in the previous classes also. So nextly we are going to talk about the chemical properties. Chemical properties also you have seen, but we are going to see that in detail now. So first property is metals with oxygen. Dear students, kya hota hai jab metal oxygen ke saath reaction deta hai? Metals when give the reaction with the oxygen over here, they generally forms metal plus oxygen gives metal oxide. Here's the metal plus oxygen gives metal oxide. So we know that metal oxides are basic in nature. हम पढ़ चुके हैं metal oxides जो होते हैं वो basic in nature होते हैं और non-metallic oxides are acidic in nature. This we have studied in class 8. The properties and everything we have seen in the class 8. But in general metal plus oxygen, let us take one example. Metal, magnesium plus oxygen, that gives you MgO, magnesium oxide. Metal आपका Mg है, oxygen के साथ reaction देगा, it's going to form MgO, that is your magnesium oxide. Dear students, we go for having a certain mole reactions also. It depends. Depend करता है एक metal से दूसरे metal पर कि वो oxygen के साथ कैसे reaction देगा. Some metals gives very quick reaction. Some metals gives the reaction slowly. So it depends from one metal to the another metal how they are going to react. A simple example over here is sodium. Sodium की अगर बात करूँ तो sodium quickly react करता है. Even we keep it in the open space, what happens? It catches the fire. Similarly, we go for having magnesium ribbon. It will be not directly reacting. We have to burn it. हमें इसको जलाना पड़ेगा तब जाके वो oxygen के साथ reaction देगा. So what is happening it over here? Reactions are taking place over here, and we go for having the metallic oxides formation over here. And always remember, metallic oxides are basic in nature. Metallic oxides जो होते हैं वो बेसिक इन नेचर होते हैं. कैसे प्रूव करेंगे? क्योंकि जब मेटलिक ऑक्साइड वाटर के साथ रिएक्शन देते हैं, दे गो फॉर फॉर्मिंग हाइड्रोक्साइड. ये स्टूडेंट, जब भी OH आता है हाइड्रोक्साइड, आपका मटेरियल कैसा हो जाता है? बेसिक इन नेचर. इट इज कन्वर्टिंग इनटू द बेसिक मटेरियल ओवर हियर. सो मेटलिक ऑक्साइड्स आर बेसिक इन नेचर एंड नॉन मेटलिक ऑक्साइड. सिंपल एग्जाम्पल, दैट इज सल्फर plus oxygen, sulfur oxide plus water, that's going to give you sulfuric acid. It can give us sulfurous acid also. So dear students, non-metal plus oxygen, that is your non-metallic oxide, and non-metallic oxides are always acidic in nature. The best example is the acid rain. आपके व्हीकल में से जो एग्जॉस्ट निकलता है वहां पे आपके non-metallic particles are released in the atmosphere and they are reacting with the moisture present over there, getting converted into acid rain and acid over there, and when they are coming back, they are coming in the form of a acid rain. Okay, so it is clear from here. Second, metal with water. Dear students, what happens when metals are reacting with water? Suppose we go for taking sodium. Sodium plus oxygen. Sodium plus oxygen is going to give you sodium oxide. Pehla step jo hai aapka, wo sodium oxide ke saath form karega hydrogen gas. Dear student, the simple reaction is that sodium ek oxygen le jayega, sodium oxide ban gaya aur hydrogen gas release hua. Theek hai?
further ये reaction यहीं पे stop नहीं होता. You go for taking because we don't have only one particle of water. When we say H2O, when we say water, there are many H2O particles over here. So what happens? It is going to form NaOH. So you have to go for taking the sodium twice, and it is going to form twice NaOH. So you are going to form the hydroxide in this case also. डिफरेंस क्या होगा डियर स्टूडेंट? डिफरेंस ये है कि अगर हम मेटल्स की बात करें तो मेटल प्लस ऑक्सीजन मेटल ऑक्साइड, अब रिएक्शन खत्म हो गया. अब आप उसको लिटरली वाटर के साथ अगर ट्रीट करते हो तब जाके वो हाइड्रोक्साइड बनता है. बट अगर हम यहाँ पे रिएक्शन की बात करें तो यहाँ पर रिएक्शन मतलब कि दोनों स्टेप अपने आप होते हैं. पहले स्टेप में मेटल प्लस ऑक्सीजन मेटलिक ऑक्साइड, दूसरे स्टेप में मेटल मेटलिक ऑक्साइड मेटल प्लस वाटर यू गो फॉर हैविंग मेटलिक ऑक्साइड प्लस हाइड्रोजन गैस. पहले स्टेप में अपने आप हो गया. अब ये यहाँ पर खत्म नहीं होगा, ये फर्दर दूसरे एक वाटर मॉलिक्यूल के साथ ट्रीट होके क्या बनाएगा? MOH. What is MOH? मेटल हाइड्रोक्साइड. सो इट इज गोइंग टू फॉर्म द मेटल हाइड्रोक्साइड. सो डिफरेंस क्या हुआ यहाँ पर? दूसरा स्टेप करवाना पड़ेगा, यहाँ पर दूसरा स्टेप अपने आप होता है. दिस इज द डिफरेंट लाइज ओवर हियर. सो डियर स्टूडेंट, आई होप दिस बोथ द रिएक्शंस आर क्लियर टू यू. वन मोर इम्पॉर्टेंट थिंग, यहाँ पर आपके मेटल्स जो है, अगेन प्रॉपर्टी इज डिपेंडिंग फ्रॉम वन मेटल टू अनदर मेटल. कोई मेटल है जो वाटर के साथ बहुत क्विक रिएक्शन देता है, तो कोई मेटल ऐसा भी है जो वाटर के साथ बहुत कम रिएक्शन देता है. कुछ मेटल्स ऐसे भी है जो वाटर के साथ बिल्कुल रिएक्शन नहीं देते हैं. फॉर एग्जाम्पल गोल्ड एंड सिल्वर, दे आर लीस्ट रिएक्टिव. वो इतने लेस रिएक्टिव है कि हम गोल्ड एंड सिल्वर के ऊपर अगर पानी डालते हैं तब भी रिएक्शन नहीं होता है. व्हाट डज इट मींस? इट शोज दैट मेटल्स द प्रॉपर्टीज आर डिफरिंग फ्रॉम वन मेटल टू द अनदर मेटल. दे डिपेंड्स ऑन द रिएक्टिविटी सीरीज. ठीक है. थर्ड, मेटल विद एसिड. डियर स्टूडेंट्स, मेटल प्लस एसिड दैट जनरली गिव्स अस सॉल्ट. मेटल और एसिड जब भी रिएक्शन देते हैं तो क्या होता है? सॉल्ट बनता है और हाइड्रोजन गैस लिबरेट होता है. इज इट क्लियर? हाइड्रोजन गैस लिबरेट ओवर हियर. सो लेट अस टेक वन एग्जांपल. सपोज आई गो फॉर टेकिंग एन एग्जांपल ऑफ ज़ेडन एज अ मेटल. मैंने जिंक एज अ मेटल ले लिया एंड आई एम रिएक्टिंग इट विद सल्फ्यूरिक एसिड. व्हाट विल हैपन? आई विल बी गेटिंग द सॉल्ट ऑफ ज़ेडन एज अ फोर. जिंक सल्फेट प्लस हाइड्रोजन गैस लिबरेशन. डियर स्टूडेंट, क्लास एट में क्वेश्चन पूछा जाता है, आपकी टेक्स्ट बुक का क्वेश्चन है दैट वी कैन नॉट गो फॉर कीपिंग द लेमन पिकल इन टू द एल्यूमिनियम यूटेंसिल. याद आया? एक क्वेश्चन पूछा गया है 8th standard की टेक्स्ट बुक में कि आप लेमन का जो पिकल है उसको एल्यूमिनियम के वेसल में नहीं रख सकते हो. क्यों नहीं रख सकते? क्योंकि एल्यूमिनियम जो है वो मेटल है और लेमन जो है सिट्रिक एसिड, तो वो एसिड है. एसिड एंड मेटल हमेशा क्या होते हैं? रिएक्शन देते हैं. व्हेन दे गिव द रिएक्शन दे गो फॉर फॉर्मेशन ऑफ द सॉल्ट एंड दे गो फॉर लिबरेशन ऑफ द हाइड्रोजन गैस. और आपको पता हो तो हम घर पे भी अगर कर्ड एल्यूमिनियम के वेसल में रखते हैं तो एल्यूमिनियम के वेसल का जो साइड है उस पर व्हाइट कलर के डॉट्स लग जाते हैं. डियर स्टूडेंट्स, यस, दैट इज अ लाइव एग्जाम्पल विच वी आर ऑब्जर्विंग. सो व्हाट इज द मीनिंग ओवर हियर? मेटल्स विल रिएक्ट विद द एसिड. क्या फॉर्म होगा? सॉल्ट फॉर्म होगा प्लस हाइड्रोजन गैस लिबरेशन. सो दिस आर द टॉपिक्स विच आर कवर्ड बाय कृष्णा मैडम ऑलरेडी. नाउ वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद अनदर टॉपिक. वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद द फ्रेश टॉपिक्स नाउ. दिस वॉज ओनली द रिकैपिटुलेशन ऑफ द टॉपिक. सो वी आर गोइंग टू सी द नेक्स्ट टॉपिक. Metal with solutions. What happens with metal with salt
सॉल्यूशन। डियर स्टूडेंट दिस टॉपिक इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये टॉपिक कुछ ज्यादा ही इंपॉर्टेंट है और आपको इसको बहुत ध्यान से समझना होगा। हम ऑलरेडी सॉल्व की बात कर रहे हैं। डियर स्टूडेंट व्हेनेवर वी गो फॉर राइटिंग सॉल्व हम पहले लिखते हैं मेटल और उसके साथ आता है नॉन मेटल, कंपल्सरी है। व्हेनेवर वी राइट द सॉल्व फर्स्ट वी हैव टू राइट द मेटल व्हिच इज एकॉम्पनीड बाय द नॉन मेटल। ओके सो वी आर गोइंग टू से मेटल प्लस सॉल्व क्या होगा, क्या होगा, एक क्वेश्चन अराइज होता है। सो डियर स्टूडेंट्स इन दिस पर्टिकुलर फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट यू नीड टू नो, यू नीड टू नो समथिंग अबाउट द रिएक्टिविटी सीरीज, रिएक्टिविटी सीरीज। व्हाट हैपेंस ओवर हियर डियर स्टूडेंट, यहाँ पे एक इम्पॉर्टेंट चीज आपको ध्यान रखनी है कि जब भी मेटल सॉल्व के साथ रिएक्शन लेगा तो आपको ये पता होना चाहिए कि यहाँ पे दो मेटल है, एक मेटल जो सिंगल है, दूसरा मेटल जो यहाँ पर सॉल्व में है, इन दोनों में से ज्यादा स्ट्रांग कौन है, जो ज्यादा स्ट्रांग होगा वो नॉन मेटलिक पार्ट के साथ रहेगा और जो लेस स्ट्रांग होगा वो निकल जाएगा, वो साइड पे रह जाएगा। तो व्हाट डू वी मीन टू से ओवर हियर, सी सपोज दिस इज मोर रिएक्टिव एंड दिस इज लेस रिएक्टिव, सो दिस कैन गो फॉर टेकिंग द प्लेस ऑफ दिस वन। सपोज आई गो फॉर राइटिंग ए प्लस बी सी, सो व्हाट विल हैपन, बी इज लेस रिएक्टिव, ए इज मोर रिएक्टिव, सो मोर रिएक्टिव इज गोइंग टू टेक द प्लेस ऑफ लेस रिएक्टिव, सो व्हाट विल हैपन, ए सी प्लस बी। बट पता कैसे चलेगा कौन सा मेटल किससे कितना स्ट्रॉन्ग? सो डियर स्टूडेंट फॉर दिस पर्टिकुलर यू हैव टू रिमेंबर द रिएक्टिविटी सीरीज, रिएक्टिविटी सीरीज वेरी इंपॉर्टेंट ओवर हियर और उसको हमें लर्न करना होगा। Dear students, something very important. I'm going to give you one small trick how to remember the reactivity series. Reactivity series कैसी series है जिसमें हम metals लिखने वाले हैं जो ऊपर से नीचे जाते हुए reactivity decrease हो जाती है, मतलब जो topmost हो गए उसकी reactivity सबसे ज्यादा होगी और जो नीचे होंगे उसकी reactivity सबसे कम होगी। So what you need to do, you have to go for remembering one phase. आपको एक छोटा सा phase learn करना है, ये आपकी textbook में नहीं है। Let me tell you, this is not there in your textbook. What you have to do, you have to learn one statement. आपको एक छोटा सा statement learn करना है. Please stop calling me a cute zebra. I like her calling me silver goat. Yes, it is little bit funny. बहुत funny सा एक statement है. फिर से बोलेंगे. Please stop calling me a cute zebra. I like her calling me silver goat. Silver goat. वो जो भी इंसान है वो बोल रहा है कि मुझे तुम cute zebra मत बुलाओ, मुझे अगर बुलाना है तो तुम मुझे silver goat बुला सकते हो but zebra मत बुलाओ। So what is going to happen over here? See, please, please, P से start होता है potassium. So K, stop, sodium, Na. Please stop calling me calcium, magnesium, aluminium, zinc, iron, Fe, L, lead, Pb, H, hydrogen, C again, copper, M, mercury, Hg, S, silver, Ag, and gold, Au. Dear students, let me tell you, we have written the metals over here, sodium, potassium, calcium, magnesium, aluminium, zinc, Fe iron, lead, Pb, H hydrogen, C copper, Hg mercury, Ag silver and Au gold. ये क्या हो रहा है, ऊपर जितने भी मेटल्स हैं those are most reactive. बीच में जो मेटल है they are moderately reactive. और जो नीचे है वो कैसे है, लीस्ट रिएक्टिव। सो डियर स्टूडेंट हमें क्या चेक करना है,
अगर हमें कोई भी रिएक्शन गिवन है तो हमें ये चेक करना है कि हमारा सॉल्ट में जो मेटल है, सॉल्ट में जो हमारा मेटल है वो कैसा है, whether it is more reactive or whether it is less reactive. And we have to also check कि हम जो मेटल डाल रहे हैं वो कैसा है, whether it is more reactive or whether it is less reactive. So we are taking an example over here. Dear student, this example you have already seen. CuSO4. CuSO4 क्या है? Copper sulfate. Copper sulfate किस कलर का होता है? It is blue in color. So CuSO4 क्या है? आपका salt है. Salt का क्या use करना है? Solution. So we have to go for taking CuSO4 as a solution. और इस blue solution में हम क्या डालेंगे? Fe. Iron. हम iron का एक layer डाल सकते हैं. हम सेफ्टी पिन डाल सकते हैं एंड वी हैव टू वेट. सो व्हाट विल हैपन, लेट अस चेक कि सीयू ज्यादा स्ट्रांग है या एफई ज्यादा स्ट्रांग है. पहले कौन आ रहा है, दैट इज व्हाट यू हैव टू सी. सो इफ यू गो फॉर कमिंग डाउन, पहले एफई आता है और फिर सीयू आता है, मतलब ज्यादा स्ट्रांग कौन हुआ? एफई हुआ. एफई कैन गो फॉर टेकिंग द पोजिशन ऑफ सीयू. सो व्हाट विल हैपन, FeSO4 प्लस सीयू. FeSO4 का कलर होता है ग्रीन. तो हमें पता कैसे चलेगा कि रिएक्शन हुआ या रिएक्शन खत्म हुआ? जैसे ही ब्लू कलर का सॉल्यूशन ग्रीन कलर में कन्वर्ट हो जाए, वी कैन से दैट द रिएक्शन हैज टेकन प्लेस. एक मेटल जो मोर रिएक्टिव है वो लेस रिएक्टिव की पोजीशन ले रहा है. वी कॉल इट एज अ डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन. वी कॉल इट एज अ डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन. हम इसे डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन कहते हैं क्योंकि एक मोर रिएक्टिव मैटर दूसरे लेस रिएक्टिव की पोजीशन ले लेता है. डियर स्टूडेंट, ऑल्सो वी गो फॉर हैविंग द लाइव एग्जाम्पल. अगर क्लास में कोई प्रोग्राम हो रहा है तो क्विज किट के लिए अगर सपोज करो दो बच्चों को सिलेक्ट किया गया है जिसमें से एक बच्चा जो है वो वीक परफॉर्मर है, वो अच्छे से परफॉर्म नहीं कर रहा है, तो टीचर क्या करेंगे, जो लेस जो अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है उसको निकाल के क्या करेंगे, दूसरे बच्चे को रखेंगे जो ज्यादा अच्छे से परफॉर्म कर रहा. सो व्हाट इज एक्चुअली हैपनिंग इट ओवर हियर, जो ज्यादा स्ट्रांग है वो लेस स्ट्रांग वाले की पोजीशन ले लेता है एंड दिस इज कॉल्ड डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन. तो आज की क्लास में हमने क्या पढ़ा, टुडे वी हैव स्टडीड मेटल विद द सॉल्ट सॉल्यूशन. इसके लिए कंपलसरी आपके मेटल, आपका जो सॉल्ट है उसका मेटल वीक होना चाहिए, तभी आपका मेटल इसकी पोजीशन ले सकता है. ये कैसे पता चलेगा कौन किससे कितना स्ट्रांग? वेरी सिंपल, आपको मैंने विद इन 30 सेकेंड्स क्या लर्न करवा दिया, रिएक्टिविटी सीरीज. प्लीज स्टॉप कॉलिंग मी अ क्यूट ज़ेब्रा, आई लाइक हर कॉलिंग मी सिल्वर गोल्ड. सो डियर स्टूडेंट, विद इन 30 सेकेंड में आपको रिएक्टिविटी सीरीज लर्न हो गई. रिएक्टिविटी सीरीज लर्न हो गई मतलब कौन किससे कितना पावरफुल, ये लर्न हो गया. अगर ये लर्न हो गया तो यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन आप कर सकते हो. वन मोर थिंग, अगर आपको ऐसा गिवन है FeSO4 प्लस Cu, कभी कभी बोर्ड वाले थोड़ा क्वेश्चन चेंज कर देते हैं, दे गो फॉर गिविंग यू FeSO4 प्लस Cu चेक करने के लिए कि बच्चों को प्रॉपर नॉलेज है या नहीं. तो चेक करो, पहले Fe आता है फिर Cu आता है, इसका मतलब Fe ऑलरेडी स्ट्रांग है. जो स्ट्रांग होगा उसकी पोजीशन वीक ले सकता है, नहीं ले सकता. सो यू हैव टू राइट द आंसर नो रिएक्शन. व्हाट यू हैव टू राइट द आंसर, योर आंसर इज नो रिएक्शन, रिएक्शन नहीं होगा. क्योंकि कुछ बच्चे उल्टा रॉन्ग आंसर लेकर आते हैं. सो व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू टेक केयर दैट दिस इज नॉट गोइंग टू टेक द रिएक्शन. कभी ऐसा देखा है कि कोई बच्चा अच्छा परफॉर्म कर रहा हो उसको टीचर निकाल दे और किसी वीक बच्चे को रख ले, ये पॉसिबल भी नहीं है. इसलिए क्या होना चाहिए, आपका जो मेटल है जो सॉल्ट में है वो वीक होना चाहिए, किससे, जो मेटल आप डाल रहे हो उससे, तभी जाके डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होगा, अदरवाइज डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन नहीं होगा. और उसके लिए क्या पता होना चाहिए, रिएक्टिविटी सीरीज, जो कि मैंने आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग वे में लर्न करवा दी. प्लीज स्टॉप कॉलिंग मी अ क्यूट ज़ेब्रा, आई लाइक हर कॉलिंग मी सिल्वर गोल्ड. सो आई होप टुडेज लेक्चर इज क्लियर. एंड डियर स्टूडेंट्स, स्टिल यू इफ यू हैव एनी डाउट्स यू कैन आस्क इन द कमेंट सेक्शन. यू विल स्टार्ट विद द न्यू टॉपिक नेक्स्ट इन द नेक्स्ट वीडियो. थैंक यू.